तो जल्दी से इसकी अनबॉक्सिंग कर लेते हैं और देखते हैं क्या क्या इसके बॉक्स के कंटेंट्स। तो जैसा आप देख सकते हैं यहाँ पे पेबल की काफी अच्छी पैकिंग आ गई, जो कि मुझे हर बार काफी इंप्रेस करती है। यहाँ पे अंदर आ जाती है हमारी मेन स्मार्ट वॉच, इसको भी साइड में रख लेते हैं। और उसके बाद बॉक्स कंटेंट्स की बात करें तो यहाँ पे आ जाती है इसकी एक मैग्नेटिक चार्जिंग केबल, जिसकी बिल्ड क्वालिटी में डिसेंट कहूंगा, क्योंकि यहाँ पे आपको लेंथ काफी अच्छी मिल गई है और साथ ही साथ बिल्ड क्वालिटी भी काफी अच्छी है और चार्जिंग में आपको एज सच कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। एंड में अगर बात करें क्या मिल जाता है तो यहाँ पे हर बार की तरह वही टिपिकल पेपर वर्क मिल जाएगा, जिसमें आपको मैनुअल मिल जाती है, लेकिन इसकी अभी आपको कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि मैं डिटेल में आपको इसका सेटअप दिखाऊंगा जो कि आपको कोई भी यूट्यूबर नहीं दिखाता। तो ये ऑल इन वन वीडियो होने वाली है, तो इसी बात पे लाइक जरूर कर दीजिए हमारी मेहनत के लिए। और यहाँ पे आपको वही वारंटी कार्ड और सब्सक्रिप्शंस मिल जाती हैं। तो अब चलते हैं मेन प्रोडक्ट पे, क्योंकि मुझसे तो बिल्कुल भी रुका नहीं जा रहा। तो दोस्तों जैसा आप देख सकते हैं यहाँ पे आ गई हमारी मेन स्मार्ट वॉच, और सबसे बड़ी खासियत